सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। तो भाई अभी ना सीन जो था वो सारा लड़ाई का वो हम ख़त्म कर देते हैं। अब आते हैं अपनी नई ज़िंदगी में। तो भाई ये देखे ना, आज ना बहुत खुशी का दिन है क्योंकि यार मेरे मामू भी आए थे बाहर से। तो भाई आज हम ना अनबॉक्सिंग चीज़ की करेंगे जो मेरे लिए ना दूसरे छोटे मामू ने बाहर से भेजी है। तो भाई अभी इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। तो भाई अभी तक जिसने सैयद गेमिंग 19 चैनल ज्वाइन नहीं किया, जल्दी से जाकर वो ज्वाइन करे। सब्सक्राइब, लाइक, शेयर सब कुछ करके, कमेंट करके जल्दी से मेरे 1 लाख सब्सक्राइबर पूरे करें। तो अभी हम आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। चलो भाई ये तो भाई दिखा दूँ आपको, दिखा देते हैं। चलो $5000 की ये चीज़ आई है, आपको नहीं पता होगा। ये देख लें, ये 3, 2 and 1 भाई ये देख लो। ये मेरा नाम भी ऊपर लिखा हुआ है, रोहान शाह, पीछे भी लिखा हुआ है। ये लिखा हुआ नाम बाहर से आई है। इसके अंदर ये एक गन, ये एक ऐनक बॉल वाली और एक ये गन। तो भाई अभी इसकी अब हम अनबॉक्सिंग करेंगे। देखो भाई ये टेप खोल दी हमने। अब इसको ऐसे खोल देते हैं। इसके नीचे यार ये कुछ नज़र आ रहा है, ये इसको खोलते हैं। ये भाई असल गन है भाई, ये हमने इधर से नहीं ली। तो भाई हम लोगों को सारी पता लग रहा है 14+ उम्र लिखी हुई है, लेकिन हम अभी चलाएंगे क्योंकि भाई चेक करो ये सारा सामान डालना है। और ये देख लो, ये इसको तो भाई अब ये देख लें, ये बाहर से आई है कनाडा से। ये पूरी टोटल गन है। ये गन नहीं है लेकिन है इसी तरह की है। तो ये देख लें, ये गन हमारी। तो अभी ना इसकी बॉल है, ये देख लें, ये इसके बॉल इन्होंने लिखा हुआ है 5-6 हज़ार से ये सारी बॉल्स होंगी। ये पानी में जो बड़ी करनी है हमने। तो अब हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। तो भाई अभी आपको मिलते। तो भाई ये देखें, ये मैंने उल्टी कर दी इधर से। अब इसको निकालना पड़ेगा। सबसे पहले इसको तोड़ते हैं। ये आ गया, अब इसको तोड़ना पड़ेगा। ये नीचे आ रहा भैया, अरे यार ये देख लो, ये यहाँ से आ रहा है, यहाँ से। ये देखो वो यार भाई निकल जा। इतने वक्ते करने पड़े हैं इसको खोलने में। इसको इस तरह यार फाड़ देते हैं भाई। अब खोलनी है इसको यार। एक मिनट भाई, मैं खोल कर भी आप भाई मैंने कहा ये पहले टेप हम उतार लेते हैं। टेप के साथ जो चीज़ें जुड़ी हुई हैं उनको पहले हम खोल लेते हैं। ये अब मैं इधर से खोल लेता हूँ, ये टेप से जुड़ा हुआ ऊपर को। ये देख लो। तो भाई मैं आज बहुत खुश हूँ भाई। मैंने कहा फाइटिंग यार, उस वक्त बारे में मैं बात नहीं करना चाहता। ये देख लो, ये वायर आ गया इधर से। अब खोल दो वायर। ये हमारा डब्बा है जिसके अंदर से हम बॉल इसको खोल के 1 मिनट। तो भाई इधर से हम खोल के इसको इस मैगजीन में डालेंगे। इसको हमने इधर ऐसे ऊपर करना है इसको, और इससे अंदर वो डालेंगे बॉल्स। तो भाई अब दोबारा उल्टी करते हैं। तेरी भाई आराम से यार, 1 मिनट में सारा आपको। तो ये देखो भाई, चेक करो। अभी
इस एन को भी निकाल लेते हैं। तो भाई ये डबल डबल जुड़ी हुई है, बिल्कुल आराम से, बिल्कुल आराम से। अच्छा इधर से भी जुड़ी हुई है, चेक करो। इधर से इसको हम खोल लेते हैं, अब इधर से खोलते हैं। ये वक्त बहुत लगेगा लेकिन मज़ा बहुत आएगा। मैं इसको आज नहीं टेस्ट करूँगा, 2-3 दिन बाद कल टेस्ट को करेंगे कितनी इसकी पावर है। उन्होंने ये पावर ज़्यादा होगी इसलिए इन्होंने लिखा होगा कि 14+ बच्चे इस्तेमाल करें। तो भाई अब ये इसको हम इधर से पहले छोटी छोटी सारी चीज़ें निकालते हैं। ये देखो, 1 मिनट भाई, मैं ऐनक पहन, तो भाई ये देख लो मैंने ऐनक पहन ली, बिल्कुल सही लग रही है क्या। अब ये मेरी असल ऐनक है, इसको हम पहन लेते हैं दूसरी को। तो भाई अब इसको इसके अंदर लगा देते हैं। ये उल्टी लग रही है तो इधर भाई तो बंद हो जा। चलो इसको बंद करते हैं और इसको अब इधर लगाते हैं। भाई वो उस बंदे का जनाजा 11 बजे है। भाई अंदर हो जा यार, अंदर ही नहीं जा रही भाई। इसका बाद में अब कर लेते हैं सबसे पहले। अब भाई आखिरी चीज़ रह गई है जो हमारी गन, इसको साथ ये लगाए हुए हैं। 1 मिनट इनको भी, मुझे लगा इनको ना ऊपर ऐसे खींच के करना पड़ेगा, लेकिन इनको इन्होंने लिया हुआ है कैसे ऐसे गोल मरोड़ो खुल जाएंगे। मुझे अब बैरो नजर आया है, ये देखो ये गन खुलने लगी है यार। चलो बस ये खुल गई। चलो गन आ गई हमारे कब्जे में। ये देख लो ये डब्बा और ये चेक करो भाई। ये इसकी बॉल्स आ गई। कितने पैकेट हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। तो भाई अभी मैंने सही थे गिने, 2 4 नहीं 2 4 6 8 10 हैं और इन 10 के पैकेटों के अंदर पूरी 5000 होनी है बॉल्स। तो भाई अब चेक करो, सारी चीज़ हाथ में पकड़ के दिखाएंगे। बाहर का सारा माल है यार, झूठ नहीं बोलेंगे हम। चेक करो ये ऐनक भी बड़ी कमाल की है, जब भी चलानी होगी इसको पहन के चलाएंगे। और ये बोल इसकी जिसके अंदर से मैगजीन के अंदर पानी जाना है। और ये चेक करो, ये गन बड़ी आला है। 1 मिनट, तो ये देखो इसको लोड करके हम दिखाते हैं। भाई गन बिल्कुल ठीक है। तो भाई अच्छी लगी है, आके लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।